ये लकड़ी का जीव एक कीचड़ में उतर जाता है और उसमें एक कीड़े का रस डाल देता है और मिट्टी को अपने शरीर में लगाकर बाथ टब का मजा लेने लगता है। वह जब उड़ता है तो देखता है उसकी पूरी बॉडी में पत्तियां निकल आती हैं। वह बहुत खुश हो जाता है और खेलने लगता है, लेकिन वे हरे पत्ते बहुत जल्दी झड़ जाते हैं। लेकिन वह पौधा दोबारा से वही काम करता है और हरियाली लिए मजा लेता है। एक चिड़िया सब देख कर ऊब गई थी तो उसके सिर पर चोंच मारकर पत्ते नोच डालती है। वह फिर उस कीचड़ में जाता है लेकिन सूख गया था। यह देख चिड़िया बहुत तेज हंसती है। वह पौधा गुस्सा होकर उस चिड़िया को सारे पंख उखाड़ ले जाता है। दोस्तों कमेंट में अपनी उम्र लिख दें। देखो तो कितनी उम्र के लोगों को एनिमेशन पसंद है।